महीना में कितना कमा लेते होंगे चाचा? 1 लाख। 1 लाख हर महीना। गर्व होता है अपने आप पर? गर्व है कि आज हम किसी को बोलने नहीं देते। गर्व है ना कि 72 में BA पास किए हैं पटना यूनिवर्सिटी से। BA करके भैंस चरा रहे हैं। भैंस चरा रहे हैं, नौकरी को नौकरी भी मिल जाता। नौकरी किया छोड़ दी। कंपटीशन से नौकरी लेना चाहते हैं, अच्छा तो लीजिए, या नहीं तो आप बिजनेस कीजिए, कोई रोजगार कीजिए। लज्जा घृणा शंका ये मनुष्य को बांधने वाला पसी से अलग होना पड़ेगा। कोई बिजनेस में लज्जा क्या है, घृणा क्या है? हाल परसा दानापुर पेशकार साहब के 3 कट्ठा जमीन के लिए रोड पेशकार साहब को जमीन वाले लिए? हाँ, दानापुर विजय बाबू का। बताइए, पेशकार साहब की जमीन खरीद लिए। BA करके भैंस चरा रहे हैं और भैंस चरा करके महीने के लाखों कमाते हैं। साथ ही साथ ये आज से नहीं कई सालों से भैंस को पालन करते आ रहे हैं और अपने गांव में जमींदार व्यक्ति में भी गिने जाते हैं। भैंस चरा करके, भैंस पाल करके कई बीघा जमीन भी खरीद चुके हैं और अपने बेटा को, अपने पोता को भी पढ़ा रहे हैं, बेटा को भी साथ में लेकर के चलते हैं। जरा सोचिए कि क्या कोई भैंस चरा करके इतना संपत्ति कमा सकता है, इतना कुछ कर सकता है? हमारे साथ अभी अकलू राय है, चाचा जी हैं, और इनसे जानते हैं कि ये कैसे ये जो है अपना संघर्ष किया और भैंस पाल करके आज जो है सुखी जीवन जी रहे हैं। चाचा जी, सबसे पहले बहुत बहुत स्वागत है। ना तो सुखी जीवन है कि हमारे घर में कोई चीज नहीं है, एकदम शांति पूर्वक। लेकिन यही है कि भैंस चराने में हजूर नेटा पोटा के कोई हमरा सर्टिफिकेट के नहीं है। अच्छा। नहीं तो आज भी मान ले कि हम नौकरी करते तो आज आराम के जीवन व्यतीत करते, लेकिन ये इतना संपत्ति नहीं बनता। सही में नहीं बनता। आज भी मैं दावा करता हूँ कि पटना हाई कोर्ट का जज से जो मेरा जमीन किने उसे नहीं किनाएगा। हाँ, कितनों लाखों 2 लाख महीना कमा ले। तो आप अभी तक कितना जमीन खरीद चुके हैं भैंस चरा करके, भैंस पाल के? 25 बीघा। 25 बीघा? हाँ जी। सोचिए, दिमाग खराब हो जाएगा। बताएंगे। 25 बीघा जमीन और सब प्लॉट। एक दिन किने थे 5 बीघा, एक दिन। कौन किनाए थे? पटना के हरगोविंद बाबू बंदर बगीचा के मरवाड़ी हैं। अच्छा। वो हमको रुपया दिए थे। गर्व होता है अपने आप पर? गर्व है कि आज हम किसी को बोलने नहीं देते हैं। आज सही ढंग से गांव में हजूर जितना पंचायती होता है, हम घर घर के गुप करते हैं। हम कहते हैं कि मेरा पंचायती इंसाफ होगा, न कोई बाप हो चाहे भाई, भाई हो चाहे कोई हो, मेरा पंचायती इंसाफ। हम गांव में भी पंचायती करते हैं। हमारे गांव में पंडित जी, जादव जी और महतो जी, कुशवाहा जी, तीनों का गठन है और हम लोग तीनों मिल के हम गांव को अच्छा ढंग से रास्ता पर ले जाना चाहते हैं कि इसलिए लड़कन आगे वाला पीढ़ी अच्छा हो। अब पीछे देखिए, सब भैंस जो दिख रहा है ना, सारा भैंस